नहीं पानी नहीं बड़ी बारिश हुई है तो सर्वर साहब मैं एक साहब बनाना पाया मसाले की कमी हो गई है लगा जाए मसाला रंग नहीं हो जाए कर मसाला पा लिया ये पहली कुछ सारा किराना पै गया जिसमें 3 टोले पा मसाला पा रंग नहीं हो गया गल है हूँ मेरा ख्याल जो कैमिकल ताकत वाले उनको घट कर देना वो तोड़ा नहीं कुछ भी करता किले करके लोगों पता शुरू कर दिया हाँ जी हाँ जी अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज अल्लाह की करम से बारिश हुई है। पहले हमने खाद को बखेरा था, पानी लगाने का इरादा था, मगर अल्लाह ताला ने आपसे दुआ हमने कहा कि दुआ करें अल्लाह बारिश दे दे। अल्लाह ताला ने आपकी दुआओं से हमें इस चीज़ से नवाजा है कि बहुत अच्छी बारिश हुई है। पानी की उधर ज़रूर चली रही है। आज इसी वजह से हमारी छुट्टी है। छुट्टी में अभी सिर्फ घूमे फिरेंगे। अभी खेतों की तरफ आए, आपको दिखाते हैं कि कैसे कैसे खेत हरे भरे और कैसे सीन है अभी बारिश का, पानी कैसे है, सब चीज़ आपको विज़िट कराएंगे। आज हमारा फारग दिन है क्योंकि आज कोई काम और नहीं है, यही करना था कि पानी लगाना था। पानी अल्लाह ताला ने बहुत अच्छा लगा दी है और बता अपना मकदार में लगाया। लिहाजा आपको साथ साथ खेतों की विज़िट भी कराते हैं। हमारे साथ रहिएगा और इंशाल्लाह आपको सारी चीज़ें दिखाएंगे सारा दिन।
अभी हम बारिश की नमी को अंदाज़ा कराते हैं कि कैसे बारिश हुई है, कितनी हुई है और क्या हिसाब किताब है। अल्लाह तो मेरे को साल आया नहीं, अभी सड़की है, ये देखें इतनी भीगी है मिट्टी के जैसे पानी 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 है। बहुत अच्छी बारिश हुई है, अल्लाह के करम से इतनी बारिश हुई है कि माशाल्लाह जवान तो छोड़ा हो सकता है पक भी जाए, अगर एक आध बारिश बीच में और होगी तो लिहाजा बड़ा अल्लाह ने करम किया आपकी दुआओं से। बहुत ही अच्छा बना है काम। पानी लगाते टाइम भी लगना था, पैसा भी खर्चा, अल्लाह का करम कर दिए, बगैर पैसे के बगैर मेहनत के करम से बाहर गंदम अच्छी हो जाएगी। अभी ठीक है, अभी अल्लाह ने करम किया, बहुत ही खुशी हुई है, हमें भी उम्मीद है आपको भी हुई कि ये अपने करम है, ये हर चीज़ के लिए बायस रहमत होती है, नाम ही इसका अल्लाह की रहमत है। तो ये अल्लाह ताला ने हर चीज़ पर करम किया है, नबातात हवानात हर चीज़ पर अल्लाह का करम हुआ है। तो बहुत खुशी हुई है, ऐसी खुशी में हम खेतों की तरफ आए। हर ज़िम्मेदार जब खेतों को देखता है हरा भरा खुश व खुरम, तो वो उससे भी ज़्यादा खुश व खुरम होता है ज़्यादा। अभी हम जाने की कोशिश करें, बारिश का भी काम है, तो इसके बाद भी कोई और को प्रोग्राम करेंगे तो वो भी आपको इंशाल्लाह साथ साथ शेयर करेंगे। खुदा हाफ़िज़। दोस्तों, जैसे मैं आप लोगों को पहले कहा कि बारिश का इम्कान हो गया है, अल्लाह की बारिश फिर शुरू हो गई है। तो अभी हम घर का प्रोग्राम बना रहे थे, बारिश शुरू हो गई है, अभी चलते हैं घर को। अब देख रहे हैं कि ये बूंदाबांदी शुरू हो गई है। अल्लाह का करम से बारिश बहुत पहले भी अच्छी हुई है, अभी भी इम्कान है, देखो अल्लाह का करे ठीक हो जाए। जैसे कि वहाँ से खेतों से आते हुए हमने आपसे गुजारिश की थी कि इसके बाद भी अगर कोई प्रोग्राम होगा तो हम आपको ज़रूर शेयर करेंगे। अभी हमारा आज प्रोग्राम है कि ठंडा मौसम है, कुछ जलेबी कुछ गर्म दूध में डाल करके खाएं ताकि शुगर भी हो जाए, तफरी भी हो जाए और साथ साथ मशवरा भी हो जाए, जिसमें आपको भी हम साथ शामिल कर रहे हैं। ज़रूर इंशाल्लाह आपके लिए भी दुआ करेंगे, आप हमारे लिए करें। ये आम सखावत बनी होती है कि जब कोई बारिश का दिन होता है, कोई खुशी का दिन होता है, तो उस दिनों में हम लोग घरों में भी चीज़ें पका खिलाते हैं, बनी बनाई भी मंगा लेते हैं, होटल पर भी खाते हैं। ये अभी हमारे नज़दीकी अड्डा है जिस पर होटल है, मिठाई जलेबी ज़रूरत की चीज़ें तकरीबन मिल जाती हैं। अभी हमने जलेबी और दूध का आर्डर दिया है, देखो अभी कितना टाइम लगाते हैं, फिर लगाते हैं तो फिर भी आपको दिखाएँगे, इंशाल्लाह साथ साथ शामिल करेंगे। आप भी हमारे साथ इंतज़ार फरमाइए। हाँ भाई दोस्तों, जलेबी तो पहुंच गई है, अभी देखते हैं दूध कितनी देर में आता है, क्योंकि लोकल अड्डे ऐसा होता है ना, आदमी गया उसको कहा ले आओ, वो एक छोड़ गया, दूसरी जाके भूल गया, ऐसे चल दूध लेने गया लड़का। जलेबी वाला नहीं कह रहा, जो बाहर जा रहा था पहले, पता नहीं कौन था। अच्छा भी दोस्तों, अभी अल्लाह करे दूध भी आ गया है, तो अभी देखते हैं हम उससे आगाज़ करते हैं, थोड़ा जलेबी इसमें डालेंगे, डाल करके खाएंगे, तो अल्लाह करे शुक्र हो जाए।
यही होता है देहात में। ये इसमें डाल रहा हूँ मैं, आपका दूध में डाल रहा हूँ। लो इसे तोड़ के खाओ। हाँ जी, अभी जलेबी हमने डाल दी है, इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे ताकि ये नरम हो जाए और फिर उसके बाद खाएंगे। अच्छा जी, अभी उम्मीद है कि घर नरम हो गई होगी, तो आप हमारे शुरू करते हैं। छोटी छोटी है ना, ये खा लो। कभी पीते हैं। हाँ? बेटा जी, दूध जलेबी का मज़ा आया? हाँ जी ताऊ जी, जलेबी का बहुत मजा आया। थैंक यू। हाँ जी, अभी ये जैसे हमने दूध जलेबी खाई है, ये हमारे आम लोगों की सकाफत है। दूध में जलेबी डाल के खाना, पहलवान टाइप भी खाते हैं, घरों में शुगर के लिए भी खाते हैं। तो ये अभी जैसे मैं और मेरे पोते ने आपके सामने जलेबी दूध खाई है और मैंने पूछा, सुना बच्चा कैसा मज़ा आया? तो बच्चा आपको बता ही रहा है कि कैसे आया। तो अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ साथ ये होता है बच्चे भी साथ साथ कलीग हो जाते हैं, वो खुश हो जाते हैं और अपना भी फंक्शन खुशी में दबाला हो जाता है। ठीक है दोस्तों, जैसे हमने ये वीडियो बना आपके सामने पेश की है, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें और साथ साथ अपने दोस्तों अहबाब को भी साथ शामिल करें ताकि उनके साथ भी हो जाए, शेयर हो जाए। बाकी आइंदा फिर आपसे मिलेंगे। चलेंगे, ओके, खुदा हाफ़िज़, अल्हम्दुलिल्लाह।